मजदूरों के लिए प्रेरणादायक शायरी। कठिन राहों पर चलते हुए जब आसमां भी झुक जाएगा, मेहनत की रोशनी से अंधेरा भी चमक जाएगा। मुंबई की गलियों में सपनों की कहानी बुनते हैं, बिहार के ये लाल मेहनत से नई दुनिया चुनते हैं। पसीने की बूंदों में मेहनत की खुशबू रचाई है, हर कदम पर जीत की हमने नई राह बनाई है। बिहार की मिट्टी का दम मुंबई की रौनक में दिखता है। मेहनत के इन सितारों का हर सपना साकार होता है। कभी ना थकेंगे, कभी ना रुकेंगे, यही है हमारी पहचान। मेहनत के दम पर करेंगे हर मुश्किल को आसान। इन